दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा अपना एगेरो का ट्रिमर ठीक कैसे करते हैं। अब मेरे वाले में ये वर्किंग नहीं है, तो इसके लिए सबसे पहले ब्लेड को बाहर निकालने से ऊपर से पुश करें, थोड़ा सा इसे साइड में रख दें। उसके बाद स्क्रू ड्राइवर लें और इसमें 3 स्क्रू दिए हुए हैं, 2 यहाँ एक यहाँ। इसे अच्छे से खोल लें। इसके बाद इसका ऊपर का कवर रिमूव कर दें। मेरे वाले में मोटर का वायर टूटा हुआ है, आप देख सकते हैं। इस मोटर का वायर जॉइंट करने के लिए इस मोटर को बाहर निकाल लें। उसके बाद चिप को बाहर निकाल लें इसकी। अब इसकी सोल्डरिंग रॉड लें। इसे सोल्डर कर दें। ये हो गया। इसके बाद मोटर को वापस रखें, पहले चिप को लगाएं, उसके बाद मोटर। अब इसे ऑन करके देख लो एक बार मोटर वर्क कर रही है या नहीं। मोटर प्रॉपर वर्क कर रही है। इसके बाद इसका कवर लगा दें। और इसके स्क्रू कस दें। इसे ठीक से टाइट करें। इसके बाद इसके ब्लेड को लगाने के लिए इसे पहले नीचे से लगाएं, फिर ऊपर से हल्का सा पुश कर दें। अब इसके बाद प्लीज़ हमारी वीडियो को शेयर करें एंड लाइक करें। थैंक यू।